लो जी किसान साथियों, किसान मेला 2026 जो लुधियाना में लगा हुआ था बीरबल की तरफ से। जो बीरबल कंपनी है उनकी तरफ से एसी कैबिन में जो कंपेन वो लॉन्च की गई है और बहुत ही बढ़िया टेक्नोलॉजी के साथ ये कंपेन को डिज़ाइन किया गया है। कलर भी इसका बहुत ही अच्छी क्वालिटी का कलर है। अगर कैबिन के अंदर की बात करें तो बहुत ही अच्छा इंटीरियर बनाया गया है, डिज़ाइन बहुत अच्छा है, हर प्रकार के यहाँ लीवर दिए गए हैं। और अगर आप देखें तो बहुत ही अच्छी क्वालिटी का जो एसी कैबिन लगा हुआ है। फ़ैन के साथ साथ इसमें आपको म्यूज़िक सिस्टम भी लगा मिलेगा जो कंपनी अपनी तरफ से देती है। और कंपेन में कैमरे फिट किए गए हैं, डिस्प्ले अब आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। पूरी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।